रहती है। पीछे की साइड पर्पलिश सा शेड रहता है ग्रीन के साथ। ये देखिए पर्पल शेड इसमें पीछे की तरफ है और आगे की तरफ ग्रीन रहती है और इसकी पत्तियों में बहुत शाइनिंग होती है। जब वो छोटी छोटी रहती हैं तो बहुत शाइनिंग रहती है। फ्लावर्स इसके पूरे एक बंच में आते हैं और छोटे छोटे से थोड़े थोड़े दिनों पे खिलते रहते हैं। पूरा एक स्टॉक यहाँ से सेंटर से निकलता है ऐसे, और ऊपर एक बंच होती है इसके। तो इस तरह ये फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं इनके, और ये इनकी फ्लावरिंग देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है।